आपका पहला सवाल है, आपके ऑप्शन है ए शुगर, बी कैंसर, सी हार्ट अटैक, डी ब्लड प्रेशर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ब्लड प्रेशर। दूसरा सवाल है, दुनिया में सबसे ज्यादा त्योहार किस देश के लोग मनाते हैं? आपके ऑप्शन है ए भारत, बी नेपाल, सी अमेरिका, डी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए भारत। आपका तीसरा सवाल है, किस राजा ने अपनी मां के साथ शादी की थी? आपके ऑप्शन है ए अकबर, बी हुमायूं, सी औरंगजेब, डी ओडेपस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ओडेपस। आपका 4 नंबर सवाल है, किस मुगल शासक ने अपने ही पिता को बंदी बना लिया था? आपके ऑप्शन है ए बाबर ने, बी अकबर ने, सी औरंगजेब ने, डी शाहजहां ने। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी औरंगजेब। आपका 5 नंबर सवाल है, भारत के किस नदी में सोना बहता है? आपके ऑप्शन है ए गंगा नदी, बी स्वर्णरेखा नदी, सी यमुना नदी, डी कृष्णा नदी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी स्वर्णरेखा नदी। आपका अगला सवाल है, लाल केला किस देश में पाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए श्रीलंका, बी चीन, सी भारत, डी ऑस्ट्रेलिया। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। 7 नंबर सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा फिल्म निर्माता देश कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए भारत, बी अमेरिका, सी चीन, डी पाकिस्तान। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए भारत। आपका 8 नंबर सवाल है, गरीबों की संतरा किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए नींबू को, बी टमाटर को, सी आलू को, डी संतरा को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी टमाटर को। आपका अगला सवाल है, इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? आपके ऑप्शन है ए दिल्ली में, बी मुंबई में, सी कोलकाता में, डी आगरा में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए दिल्ली में। आपका 10 नंबर सवाल है, भारत किस देश से सबसे ज्यादा हथियार खरीदता है? आप